तो गाइस आज हमारे पास आ जाती है स्कॉर्पियो एन 2026 मॉडल। इसके क्लस्टर मीटर में यूरिया की लाइट जल रही है और चेक इंजन की लाइट जल रही है। पास आगे दिखाओ। और इसके अंदर E25 नोट स्टार्ट अलाउ डोजिंग माल फंक्शन का भी कोड बन रहा है और हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही है। चलिए फिर हम इसको डायग्नोस करके चेक करते हैं गाड़ी के अंदर क्या प्रॉब्लम, हमारी गाड़ी क्यों स्टार्ट नहीं हो रही है। चलिए फिर हम इसको डायग्नोस करते हैं महिंद्रा में। और ये हमारी गाड़ी स्कैन करते हैं। व्हीकल सिलेक्टेड में जाएंगे और पैसेंजर व्हीकल में स्कॉर्पियो एन पे क्लिक करेंगे। सिस्टम सिलेक्शन में जाएंगे और ईसीएम को डायग्नोस करेंगे और रिट्रीवल कोड करेंगे। ये हमारे एससीआर इंस्ट्रूमेंट 1 और 2 के और स्ट्रीम नॉक सेंसर एससीआर 800-700 किलोमीटर एक्टिव डिफरेंस। चलिए फिर हम इसको कोड को क्लियर करते हैं, फिर चेक करते हैं। ये हमारा कोड क्लियर हो चुके हैं, दोबारा रिट्रीवल कोड करते हैं। ये हमारी एससीआर इंस्ट्रूमेंट 2 और 3 के बन रहे हैं लेवल के। चलिए फिर हम इसको स्पेशल फंक्शन में जाकर एससीआर रिसेट करते हैं, फिर गाड़ी स्टार्ट करते हैं। ये हमने एससीआर रिसेट कर दिया है, फिर हम दोबारा कोड क्लियर कर लेते हैं और हमारे एससीआर इंस्ट्रूमेंट के कोड बच रहे हैं बस। चलिए फिर हम इसका इग्निशन ऑफ करके इग्निशन लगाते हैं और फिर हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं। हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही थी, पहले E25 लिख कर रहा था, अब E22 लिख कर रहा है DPF डोजिंग माल फंक्शन। अब आपको इंजन की तरफ से चेक कराते हैं, इंजन की साउंड सुनाते हैं जो गाड़ी स्टार्ट हो गई। ये हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। चलिए फिर हम इसकी ट्राई लेते हैं और फिर चेक करते हैं हमारा कोड क्या बन रहा है। अब इसको हम दूसरे और तीसरे गियर में चलाएंगे और फिर अगर लाइट आती है तो चेक करते हैं गाड़ी के अंदर कोई फॉल्ट नहीं है। अगर गाड़ी चलने पर ठीक हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर अगर गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है तो कोई ना कोई कोड आएगा। इतना हम ट्राई ले लेते हैं इसकी। हमने इसको गाड़ी को चलाया तो फिर इसके अंदर चेक इंजन की लाइट आ गई। चलिए फिर हम इसको दोबारा डायग्नोस करते हैं ईसीएम में और रिट्रीवल कोड करेंगे। इसके अंदर एससीआर इंस्ट्रूमेंट 2 का कोड पहले ही बन रहा था, अब इसके अंदर नॉक सेंसर का कोड बन रहा है। इसको हम चेक करते हैं नॉक सेंसर का कोड क्यों बन रहा है। इससे पहले हम आपको चेक कराते हैं। पहले इसके अंदर E25 लिख कर आ रहा था, अभी E22 DPF डोजिंग माल फंक्शन का कोड बन रहा है, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी के अंदर 50 किलोमीटर रेंज से गाड़ी प्रॉपर ठीक नहीं हो पा रही है। अब हम इसके डाउन स्ट्रीम सेंसर पर काम करेंगे, फिर इसकी प्रॉब्लम सोल्व करके आपको दिखाएंगे। अब हम इसके डाउन स्ट्रीम वाले सेंसर पर काम करेंगे और सेंसर को खोलेंगे और आपको चेक कराएंगे। ये हमारा डाउन स्ट्रीम वाला सेंसर है, नीचे लगा हुआ होता है सलेंसर पर, और इसको हम खोल के आपको चेक कराते हैं, फिर चेंज करेंगे सेंसर को। सेंसर में प्रॉब्लम है। ये हमने इसका डाउन स्ट्रीम वाला सेंसर खोल लिया है और इसको बाहर निकाल लिया है। इसके अंदर 31 पार्ट नंबर आता है और फिर हम आपको दिखाते हैं। हमने इसके लिए नया सेंसर मंगा लिया है, इसको हम इंस्टॉल करेंगे और प्रॉब्लम सोल्व कर दिखाएंगे। ये बिल्कुल ब्रांड न्यू सेंसर है। इसको हम गाड़ी में लगाते हैं, फिर आपको पूरा प्रोसेस दिखाते हैं किस तरीके से करना है हमें। पहले हम इसको गाड़ी में फिट कर लेते हैं, फिर हमारी प्रॉब्लम सोल्व होती है नहीं होती ये आपको दिखाते हैं। चलिए फिर हम आपको चेक कराते हैं हमने सेंसर को कैसे फिट करना है। ये हमने बिल्कुल ब्रांड न्यू सेंसर है, इसको लगाते हैं और फिट करते हैं। इसको हम प्रॉपर तरीके से फिटिंग कर लेते हैं, फिर इसका कवर वगैरह लगाएंगे और पेंच वगैरह लगा लेते हैं। फिर आपको हम फॉल्ट क्लियर डायग्नोस करके चेक कराते हैं हमारी प्रॉब्लम सोल्व होती है नहीं होती है। इतना हम इसको सेंसर को प्रॉपर तरीके से खींच लेते हैं। ये हमने इसका नया वाला सेंसर खींच दिया, हम दोबारा डायग्नोस करते हैं और रिट्रीवल कोड करेंगे। ये हमारा डाउन स्ट्रीम का कोड था, वो हमारा पहले ही जा चुका है। अब इसके अंदर इंस्ट्रूमेंट 2 लेवल 2 का कोड बन रहा है और इसके अंदर E22 डोजिंग माल फंक्शन आ रहा है। इसकी हम ट्राई वगैरह लेते हैं। थोड़ी दूर गाड़ी चलाने पर यूरिया की लाइट भी चली जाएगी और E22 जो लिख कर आ रहा था वो भी चला जाएगा। ये कोड भी स्ट्रीम में चले जाएंगे। चलिए फिर हम इसको गाड़ी को बाहर निकालते हैं और गाड़ी की ट्राई वगैरह ले लेते हैं। इसके अंदर आप भी देखिए क्लस्टर मीटर में E22 लिख कर आ रहा है और यूरिया की लाइट भी आ रही है। इसको हम चलाते हैं दूसरे और तीसरे गियर में, फिर या तो हमारी ये लाइट भाग जाएगी या फिर कोई ना कोई कोड आएगा।
वैसे डाउन स्ट्रीम का कोड बन रहा था, जिसकी वजह से ये यूरिया की लाइट आ रही थी। और हम ट्राई ले लेते हैं, 50 से 60 की स्पीड पे रखेंगे और गाड़ी को चलाते हैं। इस गाड़ी को हमने 10 से 15 किलोमीटर चलाया तो हमारा जो डिस्प्ले में E22 डोजिंग माल फंक्शन लिख कर आ रहा था और यूरिया की लाइट जो जल रही थी वो भी जा चुकी है। ये हम आपको क्लस्टर मीटर में चेक कराते हैं। बिल्कुल सारी लाइटें जा चुकी हैं। अब हम आपको डायग्नोस करके चेक कराएंगे। जो हमारे फॉल्ट करंट में आ रहा था वो हमारे स्ट्रीम में जा चुके होंगे। दुकान पहुंचकर आपको कोड चेक कराते हैं। चलिए फिर हम इसको फाइनल डायग्नोस करके चेक करते हैं स्कॉर्पियो एन में और ईसीएम में कम्युनिकेशन करेंगे और रीड ट्रिपल कोड करेंगे। ये हमारे पहले कोड करंट में आ रहा था इंस्ट्रूमेंट लेवल 2 लेवल 3 के और 800 किलोमीटर के, और ये हम आपको क्लस्टर मीटर में चेक कराते हैं। E22 जो लिख कर आया था वो भी जा चुका है और यूरिया की लाइट भी जा चुकी है। हमारे कोड हेल्ड में आ चुके हैं। अब हम इसको करते हैं क्लियर। ये हमने इसको कोड को क्लियर किया। हम दोबारा रीड ट्रिपल कोड करेंगे। ये हमारी गाड़ी नो फोल्ड हो चुकी है, यानी कि हमारी प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है। अब भी कोई कोड नहीं, नो फोल्ड है। इस गाड़ी के अंदर पहले चेक इंजन की लाइट जल रही थी और यूरिया की लाइट जल रही थी और E22 लिख कर आ रहा था डोजिंग माल फंक्शन का कोड। ये हमारा जा चुका है और हमारी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है। हमारा सारा काम हो चुका है कंप्लीट सक्सेसफुल। गाड़ी के अंदर अब कोई लाइट नहीं, गाड़ी बिल्कुल नो फोल्ड है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।